हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ सोनिया। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। आज मैं आपके साथ शेयर करने आई हूँ ब्लूबर्ड की विप टॉप क्रीम। तो ये 100% वेजिटेरियन है ये एक 50 ग्राम का एक पैकेट है। इसके पीछे प्रोसीजर दी गई है और इसके ऊपर 60 रुपीज़ एक पैकेट है, लेकिन मुझे ये 46 रुपीज़ में मिला है। तो ऐसे मैंने 2 पैकेट परचेस किए हैं अमेज़ॉन से। अमेज़ॉन की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ, आप ज़रूर चेकआउट करके लीजिएगा। तो ये मैंने यहाँ पे दोनों भी पैकेट इस बाउल में डाल दिए हैं। तो ये टोटल पाउडर हुई 100 ग्राम। तो इसमें 100 ml ठंडा पानी डालना है। इसे इलेक्ट्रिक बीटर से हाई स्पीड पर 3 मिनट तक बीट करें। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप इसे हैंड मिक्सर से या फिर फोर्क से बीट कर सकते हैं, लेकिन इससे क्रीम बनने में टाइम लगेगा, 5 से 10 मिनट तो लगेंगे ही। लेकिन ये क्रीम आपको मिक्सर में बिल्कुल भी बीट नहीं करनी है, अदरवाइज़ आपकी क्रीम बनेगी ही नहीं। तो इसे हम अच्छे से क्लीन करेंगे और फिर से थोड़ी देर के लिए बीट करेंगे हाई स्पीड पे। इसमें हमें पाउडर शुगर ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये क्रीम ऑलरेडी स्वीट है। तो ऊपर से आप पाउडर शुगर बिल्कुल मत ऐड करें। आप देख सकते हैं क्रीम भी बहुत ही अच्छी तरीके से बीट हो गई है और ये पिक भी स्टिफ आ गए हैं, मतलब हमारी क्रीम अच्छे से विप हो गई है। क्रीम अच्छे से बीट हुई है या नहीं, इसे चेक करने के लिए क्रीम को स्पैचुला के ऊपर रखें और उससे उल्टा करके कुछ देर के लिए रखें। अगर आपकी क्रीम नहीं गिर रही है तो आपकी क्रीम अच्छे से बीट हो गई है। और एक दूसरा तरीका भी है इसे चेक करने के लिए। बाउल को उल्टा करें, कुछ देर के लिए वैसे ही रखें, फिर सीधा करें। अगर आपकी क्रीम बिल्कुल भी नहीं गिर रही है तो आपकी क्रीम बिल्कुल रेडी है केक डेकोरेट के लिए।